गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो सब लोग। तो गुड़गांव के कभी ना ख़त्म होने वाले जाम के बाद अब हम फाइनली पहुंच गए हैं अपने ऑफिस में। तो अभी जस्ट गाड़ी पार्क करी है और देख सकते हो पार्किंग के अंदर जितनी भी गाड़ियाँ हैं सारी BMW मर्सिडीज़ वगैरह हैं। दो चार ही हैं हम गरीबों की गाड़ियाँ जो इग्निस और ब्रेजा वगैरह खड़ी हैं, ये सारी BMW मर्सिडीज़ है। ये हम एंटर कर रहे हैं अपने ऑफिस में, बर्ड ऑटोमोटिव BMW। तो 1-1.5 साल हो गया मुझे यहाँ पे और बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा है यहाँ पर जॉब का। और ये हमारी एंट्री है शोरूम की। ऐसे एंटर करते हैं तो भाई ये हमारा ऑफिस है और ये हमारे ऑफिस का व्यू अंदर से। ये 6GT खड़ी हुई है, देख सकते हो। और ये अनीश सुबह सुबह गाड़ियों को चमकाता हुआ, ये हमारे क्लीनिंग स्टाफ का जनरल मैनेजर है। सब कुछ इसी के अंडर आता है, पूरा क्लीनिंग का जितना भी ठेका है शोरूम का। और गाड़ी ऐसे चमकाता है कि आप शीशे में देख के कंघी करते हैं, जैसे ऐसी गाड़ी में देख के भी कंघी कर सकते हो। ये देखो कितने दिल से कपड़ा मार रहा है, शाइन देखो सर गाड़ी की, वाह वाह वाह। 6GT 3 सीरीज़ एक्सो दिखाएंगे, थोड़ी सारी गाड़ियाँ दिखाएंगे एक एक करके। और ये बाहर की पार्किंग है हमारी शोरूम की, यहाँ से पूरा BMW ही BMW, ये BMW की दुनिया है। और ये हमारे मार्केटिंग मैनेजर मिस्टर गौतम, मार्केटिंग हेड, ये मार्केटिंग GM मिस्टर संजय। हाउ आर यू? गुड। इन्होंने अभी न्यूली ज्वाइन किया है, इससे पहले ये ऑल ओवर इंडिया हेड करते थे BMW, फिर इनकी डिमोशन हो गई, अब ये बर्ड ऑटोमोटिव आ गए हैं। और ये पेंट्री GM मोहन भाई, शोरूम में मोबिला के पेन भी रखे हैं। उनका प्राइस देखो कितना, 82,000 रुपये, 48,000, 66,000, 54,000, 11,000 का खाली पाउच है। और लोग लेते भी हैं। ठीक है, किसी दिन हम भी लेंगे, अभी तो नहीं ले पाएंगे। मेरे प्यारे दोस्त बैठे हैं, मिस्टर दीपक आनंद। हाय। अच्छा से ये तूने ब्लॉग बनाना स्टार्ट कर दिया। अरे कहाँ से बात जीजा। ये मिस्टर गौरव वाधवा भंगी। अरे ये जीजा, इधर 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 फोकस, जीजा। ये हमारे यहाँ के छोटे जनरल मैनेजर मिस्टर मोनित। जीजा क्यों हंस रहे हो यार? छोटे जनरल मैनेजर से कुछ ही आता है। और ये गौरव वाधवा सुबह सुबह के 1 घंटा सिर्फ काम करते हुए, बाकी पूरे दिन बस कैमरे पता है जो क्वालिटी आती है ना, बिल्कुल DSLR वाली आ रही है। हाँ वही आ रही है ना। वो वाली वीडियो खोली थी कल वाली। कल नोट करी जब तूने वो उसका M2 का ब्लॉग वो डाला हुआ था ना, तब मैंने देखा, मैंने कहा अच्छा, फिर बाद में आ रहा है, मैंने कहा इसका कैमरा अच्छा है। और अभी जब तू दीपक आनंद की तरफ फोकस कर रहा था तब ध्यान से देखा भाई। अभी तो रेडमी से बना रहे हैं, क्या पता आगे एप्पल से ही बनाएं। भाई एप्पल मत लेना, कैमरे के लिए एप्पल बिल्कुल भी नहीं। वीवो, रेडमी और ओप्पो ठीक है कैमरे में। मनोज भाई आया तो करते यार। अगर ज़्यादा है तो भाई सैमसंग S24 अल्ट्रा ले लो भाई, उससे बेटर कोई कैमरा नहीं है। एप्पल से अच्छा किसी का कैमरा नहीं, किसी का भी नहीं। और ये फालतू की बकचोदी सुबह सुबह। सोनी का फ़ोन यूज़ ही नहीं किया भाई वो रैम है, सोनी के सारे सैमसंग ना सोनी के कैमरे यूज़ करता है, वो पता ही नहीं है। कहाँ से आता है ये? फरीदाबाद से। फरीदाबाद का है। एक तो जीजा है ना, कुछ कह नहीं सकते। लैक ऑफ नॉलेज में अभी है। ये कह रहा सोनी है ब्राविया का आता होगा। थप्पड़ मारूंगा ना, खींच सोनी ब्राविया TV है। क्या पता उसका लगा दिया हो, क्या पता उसका लगा दिया। फरीदाबाद में होता लैक है। ऑफ नॉलेज की बात कौन कर रहा है? ब्राविया का कैमरा इनसे कर रहा हूँ मैं, पता नहीं है नहीं। तो यार आपस में जल्दी बहस करो, नहीं वो एक ही बात। बहस करो, व्लॉग में डालना मुझे जल्दी से। कोई बात बोल दे जिससे जीजा को बुरी लग जाए बात। ये लुफ्तांसा कैसे चल रहा? जीजा लुफ्तांसा में आपका वर्क एक्सपीरियंस कैसा था? आप लुफ्तांसा में एज ए वॉशरूम मैनेजर थे, तो क्या एक्सपीरियंस था आपका, प्लीज़ शेयर बहुत करो। बढ़िया था, टीम प्लेयर था दीपक, वहाँ पे मेरी टीम में था। वॉशरूम मैनेजर मैं था, ये वॉशरूम कंसल्टेंट था। तो दीपक क्या साफ करता उसके था? बाद इनके घर वाले ने इन्हें उठाया और क्या बेटा उठ जाओ, सुबह हो गई। नहीं, दीपक क्या साफ करता था वहाँ पे? नहीं, ये यूरिनल साफ करता था। अच्छा। दीपक, इज दिस द राइट? कह तो रहा हूँ, उसके बाद इसकी बीवी ने उठाया, बोलो बेटा उठ जाओ, सुबह हो गई, सपने बहुत देख लिए तुमने। भाई कॉफ़ी विद करण खेल रहे हैं जीजा और गौरव कपूर जी। गौरव कपूर जी, क्या क्वेश्चन है आपका? कुछ तो खेल रहे हो आप। मैं हरास फील कर रहा हूँ, मेरे कस्टमर मना कर रहे हैं मुझे। कस्टमर क्या करें? आई विल लेट यू नो। ये तो पेट डायलॉग है।
मेरे के बाद मिलके फिर ये भाई शोरूम में मेंटेनेंस चलती रहती है हमेशा। ये शोरूम नहीं, अक्षरधाम में हमेशा कुछ ना कुछ नया बनता रहता है यहाँ पर। तो देख सकते हो यहाँ थोड़ा सा काम चल रहा है ऊपर, जहाँ जहाँ भी हल्का बहुत भी कुछ गैप आ रहा है वहाँ लोग पुट्टी लगा रहे हैं। शोरूम को बिल्कुल ओके रखने की पूरी कोशिश करी जा रही है। जबलपुर जाने का लिया था अपॉइंटमेंट पहले ही मैंने। हमारा शोरूम है ये ओल्ड गुड़गांव में है, ओल्ड गुड़गांव 4 IDC एरिया में। जैसे आप देख सकते हैं शोरूम का जो ये अंदर का एरिया है, यहाँ पर ये पार्किंग है शोरूम की। यहाँ जितने भी कस्टमर्स आते हैं उनकी कार प्लस कोई सर्विस कराने आया तो उसकी कार लगती है। और उसके अलावा ये बिल्कुल शोरूम के ही सामने रॉयल इनफील्ड का भी शोरूम है, और साथ में ये न्यूली ओपन हुआ है अभी ट्रम्प का शोरूम। तो ट्राम की बाइक्स आपने सुना होगा, स्पोर्ट्स बाइक्स, प्लस ये रॉयल इनफील्ड, और बिल्कुल इसके ठीक सामने हमारा BMW है। ये BMW का कुछ एक्सेसरी सेक्शन है गाइस। तो यहाँ देख सकते हो की कवर्स आते हैं कुछ अलग अलग टाइप के, जैसे BMW M स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस सीरीज़ कार्स होती हैं उनके लिए अलग से स्पोर्ट्स की कवर हैं, और साथ में ही ये M बैच BMW की बैजिंग है। जो नॉर्मल लोगो आता है ये थोड़ा सा अलग है, सारे एडिशन के नाम से आता है। एंड नीचे देख सकते हो आप अलग अलग तरीके की एक्सेसरीज। रोल बैक, मिनी कार, ये कुछ लाइफस्टाइल आइटम, कप, कुछ पेन्स हैं, then वॉचेस। संजी भाई से बताइए। अरे यार वो बना रहा है कमेंट्री कर रहे हैं। हाँ, ये यहाँ का पागल है, BMW का पागल। आप बताइए, आप बताओ पहले आपको क्या दिक्कत है? एप्पल वॉचेस की बेल्ट एंड पेन्स। दिस इज दी 7 सीरीज लग्जरी। ये गाइस हमारी 7 सीरीज़ है, इलेक्ट्रिक और पेट्रोल दो में आती है। ये 7 सीरीज़ 740i के नाम से आती है पेट्रोल में, और i7 के नाम से आती है ये इलेक्ट्रिक का। इसका कुछ अंदर से दिखाता हूँ आपको कार। फ्रंट लुक की कार, अंदर बैठ के दिखाता हूँ आपको इसमें मैं क्या कार है ये अंदर से। मैंने की से इसके मिरर्स बंद कर दिए। ये आमरल किया हुआ है, जैसे आप देख सकते हो 32 इंची का LED है। ओपन करने के लिए ये टच स्क्रीन है, यहाँ से मैं ऑपरेट करूँगा डिस्प्ले, देन थिएटर मोड फोल्ड डाउन। तो ये आप देख रहे हैं गाइस, साइड के कर्टन्स ऊपर हो गए और ये स्क्रीन हमारी नीचे आ चुकी है। ये फर्स्ट इन सेगमेंट है जो इतनी बड़ी स्क्रीन किसी कार में अंदर दी हुई है। ये फुली टच है, एंड यहाँ पर वायरलेस चार्जर, 2 कप होल्डर्स, साइड कर्टेंस। जैसे थिएटर मोड आप ऑन करते हैं तो ये कर्टेंस आ जाते हैं। प्लस इसमें इसको मैं यहाँ से फोल्ड अप कर दूँगा तो ये अपने आप कर्टेंस नीचे आ जाएंगे और स्क्रीन वापस ऊपर चली जाएगी। इसके अलावा इस कार के अंदर एक रिक्लाइनर फीचर भी है, जो सीट्स है वो रिक्लाइन हो जाती है जिस सीट पर मैं बैठा हूँ। तो ये कैमरे में भी सही से दिखेगा नहीं, तो मैं इसका डेमो एक अलग से दूंगा जब मैं पूरी कार का डेमोस्ट्रेशन दूंगा। अनलॉक करने के लिए यहाँ पर एक बटन है, इसको मैंने अनलॉक किया। शाम हो चुकी है, सब अपने अपने काम से फ्री हो गए हैं, बट ये आदमी कभी भी अपने काम से फ्री नहीं होता है। इसके बारे में भी सोचो तो ये कंप्यूटर पर बैठा ही दिखता है, पूरे दिन फॉलोअप करता है, फिर भी इंक्वायरियाँ कोई और ले जाता है इसकी। ये पूरे दिन वेला रहता है, जो कोई काम धंधा नहीं है, कुछ नहीं है। ये देखो, ये इसने पेन के साथ क्या किया है, ये वेट 50-50 वेट रेशियो दिखाया है इसने कि दोनों साइड से बैलेंस हो गया पेन के ऊपर, फ़ोन जो है ढक्कन के ऊपर, सॉरी। इसकी अलग बकचोदियाँ चल रही हैं जो बैठा है,
दिल्ली से आता है ये, कश्मीरी गेट से। ये पता नहीं कौन सा डिस्कवरी ये इसका टीम लीडर है, ये भी बहन जो यही ऐसा ही हिसाब है दोनों का। और सोच इसलिए देख रहा हूँ हैं वही ये वीडियो तेरी। अरे ये शोरूम की हालत है देख लो, कस्टमर वस्टमर सब आके जा चुके हैं, आ गए हैं गाइस। और फिर से एक बार आपको साउंड सुनाता हूँ इसकी, इस बार थोड़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से। रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा एम साउंड तो ऑन रुक है जा, अब हुई है, एम अब दे एक्सेशन दे। 1 2 3